ब्यूटीज़ ऑफ़ नेचर नेचर की खूबसूरती आउटलाइन सबसे पहले जरूरी है नेचर इज़ ऑलवेज़ ब्यूटीफुल नेचर हमेशा खूबसूरत होती है एंड इट कंसिस्ट ऑफ ऑल नेचुरल ऑब्जेक्ट्स और इसमें सारे नेचुरल ऑब्जेक्ट्स होते चीज़ें होती हैं विच गॉड हैज़ क्रिएटेड जिस जो खुदा ने पैदा की हैं द एनिमल्स जानवर बर्ड्स परिंदे इंसेक्ट्स Insects, plants, पौधे, ट्रीज द्रख्त sky, आसमान एंड नेचुरल आर आल्सो ब्यूटीफुल बहुत खूबसूरत है द पिगेंट्री ऑफ सीजन जो सीजन हमारे चार सीजन होते हैं उनकी वराइटी फील्स डिलइट वो भी हमें खुश कर देती है मैन द ऑब्जेक्ट्स ऑफ नेचर लिंक God, वो हमें खुदा से जो है वो मिला देता है मैन loves नेचर फॉरट्स ब्यूटीज़ इंसान हमेशा खुद नेचर से मुहबत करता है इसकी खूबसूरती की वजह से दिस लव इज़ इंस्टिकटिव ये जबिलती है यह इंसान की नेचर में है मैन हैज़ बिन लिविंग सो क्लोज़ टू नेचर वह इंसान जो है वह नेचर के बहुत करीब रहा है सिंस द बिगनिंग ऑफ क्रिएशन जब से तख्लीक हुई है जब से इंसान इस दुनिया में आया है बट मैन डज नाट अप्रीशियट द ब्यूटीज़ ऑफ़ नेचर लेकिन इंसान ने नचर की कभी भी तारीफ़ नहीं की नेचर इज़ सो नेचर इज़ सो ब्यूटीफुल नेचर इज़ हीलर नेचर जो है वो प्रीचर है तबलीग करने वाला है एंड हीलर और ज़ख्मों को जो है वो सही कर देता है ये वर्ड्स वर्थ कहता है देर इज़ ब्यूटी इन द स्मॉलेस्ट ऑब्जेक्ट सबसे छोटा जो चीज़ है नेचर की उसमें भी खूबसूरती है एज़ इन द्रैंड आस्पेक्टिकल्स ऑफ नेचर जैसा कि बड़े ऑब्जेक्ट्स में भी है बड़े मनाजर में नेचर की खूबसूरती है एक छोटा सा इंसेक्ट ले लें एक हषरात ले लें उसमें भी खूबसूरती होती है नेचर इज़ ब्यूटीफुल एंड आलवेज़ ब्यूटीफुल सेज़ वर्ड्स वर्थ वर्ड्स वर्थ कहता है कि नेचर खूबसूरत होती है और हमेशा खूबसूरत रहती है देर आर मिलियज ऑफ़ ब्यूटीज़ ऑफ़ नेचर स्कैटर्ड ऑल अराउंड अस मिलियज ऑफ़ ब्यूटीज़ हैं बहुत ज़्यादा खूबसूरती है जो हमारे उज्जीद होती है द ऑब्जेक्ट्स ऑफ़ नेचर जो फितरत के मनार हैं फिल्ज आस व डिलइट उससे हमें खुशी महसूस होती है द टेक आस अवे फ्राम द केयर्स ऑफ लाइफ हमें ज़िंदगी की परेशानियों से दूर हो जाते हैं दे म्यूज़ आस व हमें खुश करते हैं एंड एंटरटेन आस और हमें तफरी फ्राहम करते हैं नेचर अट्रैक्ट्स वो हमें अपनी तरफ बुलाती है एंड कैप्टिवेट्स और हमें हमें जो है वो कैदी बना लेती है इन ऑल इट्स मूड्स एंड हम नेचर में जाके बहुत ज्यादा खुश होते हैं द स्माइलिंग रोजेस मुस्कुराते जो हैं वो फूल द शाइनिंग स्टार्स चमकते हुए सितारे द कलर्स ऑफ रेनबो सूरज की जो जो रेनबो होती है दन, दनक जिसको बोलते हैं उसके रंग और फीस्ट वो दावत होते हैं टू आर आइज हमारी आंखों के लिए वर्ल्ड दुनिया रेन बारिश सनशाइन सूरज की रोशनी क्लाउड्स बादल विंड्स हवाएं एंड वाटरफॉल्स और पहाड़ों से गिरते हुए आबशार है अ जॉय ऑफ़ दियर ओन उनकी अपनी खुशी है द फ्लावर्स फूल द ट्रीज दरख्त एंड द प्लान्ट पौधे डिलइट एंड एंटरटेनर्स वो हमें एंटरटेन करते हैं तफरी फराम करते हैं इवन वन वी आर सैड जब हम उदास हो जाए हिल्स पहाड़ियाँ हैव मिस्ट्री ऑफ दियर ओन वो भी हमने मिस्ट्री रखती हैं दे हैव बिन स्टैंडिंग वो स्टैंडिंग वो पहाड़ जो हैं वो खड़े रहते हैं बेयर हैडेड उनके ऊपर कोई साया नहीं होता उनके ऊपर कोई घास नहीं होती अंडर ब्लेजिंग सन सूरज की चमकती हुई और जो है वो जुल देनी गर्मी में थ्रू सेंचुरीज और सदियां गुजर जाती हैं वो वहीं खड़े रहते हैं मैन सीक्स शेल्टर इन दैम और इंसान उनमें पना लेता है द ट्रीज़ आर अ ग्रेट फ्रेंड ऑफ मैन और ट्रीज़ जो हैं वो इंसान का बहुत बड़ा दोस्त होते हैं दे प्रोवाइड शेड वन ही इज़ टायर्ड एंड एग्जॉस्टेड जब इंसान थक जाए तो वो उसको साया फ्राहम करते हैं इन शॉर्ट मुख्तरा ग्रीन मेडोज सब्ज चरागाहें गहें द रेन वो द नक गैदरिंग इन द स्कई जो आसमान में जमा हो जाती है द मिल्की वे कैकशाएँ द मून जान एंड टॉयलाइट इवन ऑल चीयर एंड डीलाइट बहुत सारे हमें खुश करते हैं पिगेंट्री ऑफ सीजन तब हमारे पास फूल सीजन की वराइटी है इन स्प्रिंग मौसम बहार में दर्थ लुक्स वेरी ब्यूटीफुल। जमीन जो है वह बड़ी खूबसूरत नज़र आती है इट वेक्स अप फ्राम लॉन्ग स्लीप ऐसा लगता है बहुत लंबी स्लीप से ये उठ गई है एंड इस ड्रेस इन ग्रीन एंड गोल्ड और हर तरफ ऐसा लगता है जैसे बहार आ गई है फ्लावर्स बलूम एवरीवेयर हर तरफ फूल खिल हैं द एनिमल्स एंड बीस्ट हत्या के दरिंदे और जानवर फर्स्ट फर्स्ट फ्रिक्स एंड डांस वो भी डांस करते हैं करना शुरू हो जाते हैं इन समर मौसम गर्मा में देर आर मोर एंड मोर फ्लावर्स बहुत ज़्यादा फूल आ जाते हैं विद ऑटम मौसम ख़िज़ा के आते ही कम्स द सीज़न ऑफ मिस्ट एंड मेलो फ्रूटफुलनेस ऐसे लगता है जैसे फूल भी और फल भी जो हैं वो रस भरे हो गए हैं विंटर कम्स विद ऑल फॉर्म्स ऑफ रेडियंट फ्रोस्ट और मौसम सरमा के आते ही हर तरफ़ बर्फ़ जम जाती है द नेचर इज़ ऑलवेज चेंजिंग फितरत जो है वो हर वक्त बदलती रहती है वो कैन सी द ब्यूटी एंड वैरायटी इन ऑल एनिमल्स बर्ड्स एंड इंसेक्ट्स हम वैरायटी देखते हैं कि सारे एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं इवन द बिगेस्ट फिश एंड द स्मॉलेस्ट इंसेक्ट अगर सबसे बड़ी मछली और बहुत छोटा सा जो इंसेक्ट होता है ब्यूटी ऑफ देयर ओन बर्ड्स आर द मोस्ट ब्यूटीफुल क्रिएशन ऑफ गोड और जो परिंदे हैं वो लापा की सबसे बेहतरीन मखलूक होते हैं दे आर फ्रेंड ऑफ मैन वो इंसान के दोस्त होते हैं द ब्यूटीज ऑफ नेचर है इंस्परेशन हमारे लिए इंस्परेशन होते हैं टू द आर्टिस्ट एक फनकार के लिए टू द साइंटिस्ट एक साइंसदान के लिए एंड आल्सो टू द द के लिए आर्टिस्ट जो फनकार होता है ट्राइज टू इमिटेट द नेचर वो हमेशा जो है वो फितरत को नकल करता है उसकी कॉपी करता है ही कलर टू हिज द नेचुरल साइट्स वो अपनी जो क्रिएशन बनाता है जो तख्लीक करता है उसमें जो कलर बढ़ता है जो रंग बढ़ता है वो फितरत से लेता है द पोइट द पीस एंड सोलैस और जो शायर होते हैं वो हमेशा अमन की बातें करते हैं तसली नेचर गिवस दैम इन दर ऑफ डेस्पियर और जो फितरत उनको देती है गाम में, गाम के आलम में वर्ड वर्थ इज द ग्रेटेस्ट पोइट ऑफ नेचर और वर्ड वर्थ दुनिया का सबसे बड़ा नेचुरल पोइट है ही सेज अ होस्ट ऑफ वो से एक पौधे पौधों को देखता है एंड राउंड अ लेक जो जो एक नदी के इर्द गिदे होते हैं एंड हिज हार्ट इज फिल्ड विद डिलाइट एट ऑल हिज ब्यूटीफुल साइट और जैसे ही वो उनको देखता है उसका दिल खुश हो जाता है ही रिकलेक्ट्स वो दोबारा याद करता है दिस ब्यूटीफुल साइट इस खूबसूरत मंजर को इन हिज सॉरोफुल मूड अपने गमजदा मूड में एंड इज़ ट्रांसपोर्टेड टू हैप्पीनेस और वो खुश हो जाता है टू साइंटिस्ट साइंसदान के लिए नेचर हैज़ एवर बीन अ चैलेंज एंड निगमा और हमेशा मुहिमा पहेली बना रहता है नेचर द फिलोसोफर फाइंड इन नेचर समथिंग एक्टिव और नेचर जो है फिलोसोफर जो है वो हमेशा नेचर में कुछ एक्टिव पाता है जो चुस्त होता है तो दिस इज़ द ब्यूटीज़ ऑफ नेचर इफ़ यू लाइक द वीडियो काइंडली शेयर एंड सब्सक्राइब थैंक यू सो मच हैव अटे